किसान और बंदर एक रेगिस्तान में एक ट्री हाउस बनाते हैं। बंदर किसान के लिए दूर दूर से पानी भर कर लाता है, तो किसान भी बहुत मेहनत करता है और कुछ दिनों के बाद ट्री हाउस बन जाता है। बंदर और किसान अब ट्री हाउस में बैठकर पिज्जा खाते हैं। इधर ये दादी किसान को खुश देखकर जलने लगती है और ट्री हाउस में आग लगा देती है। किसान आग को देखकर घबरा जाता है और तुरंत आग को बुझाने के लिए पानी लाता है। किसान और बंदर की बहुत कोशिश के बाद भी आग नहीं बुझती है। रुक जा बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी ड्रीम 11 में करोड़पति बनना चाहता है, मैं उसे बना दूंगी। लेकिन तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को यह वीडियो शेयर करना होगा। और जाते जाते बेटा कमेंट में लक्ष्मी माँ लिख देना। फिर किसान रोने लगता है, फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।